ये लॉक सेट है पल्सर NS 200 का JL 232605 1734 का आता है। इसको टंकी भी आएगा, ये लॉक भी आता है सामने का। ये देखो पूरा खोल के दिखाते हैं हम। ये स्विच हो गया मेन वाला। ये जो साइड पैनल खोलते सीट वाला है, ये टंकी लॉक है। ये मेंस पूरा सेट ही आता है, 2 चाबी भी आता है। और ये आता है इसके लिए JL 232605 का आता है, पार्ट नंबर है। और ये आता है 1734 का आता है। ये पूरा सेट ही आता है, एक ही चाबी में सब काम हो जाता है। बजाज जेन्युइन पार्ट से आता है और NS 200 में हमें फिट करना है।